सैरम टू ऑल। आप में से सैरम कोई सैरम आप में से कोई सोफिया से मिला हुआ है? किसी ने सोफिया को देखा है? यस सर। एनीवन? हाँ, किसने देखा है सोफिया को? सर कौन सोफिया? सर सोफिया रोबोट। तो अच्छा, रेहान ने देखा है सोफिया। ओके, और किसी ने सोफिया को देखा है? सोफिया के आते हैं सोफिया। लिंक जब तक लोड हो रहा है, जब तक हम देखते हैं कि हमने लास्ट टाइम हम कहाँ तक पहुँचे थे। वी डिस्कस्ड अबाउट द नैरो वर्सेस जनरल इंटेलिजेंस। Everybody, this is Sophia. Sophia, if you could, please wake up and say hello to everybody. Oh, good afternoon. My name is Sophia. I'm raised in the School of Advanced and Robotics. Thank you for having me here and at the Future Investment Initiative. You look happy. I'm always happy when surrounded by smart people who also happens to be rich and powerful. I was told the people here at Future Investment Initiative are interested in inviting in future initiatives, which means AI, which means me. So I'm more than happy. I'm excited. Well, we're all glad that you're excited about yourself. We should say we have smart investors here, and they are very selective about what they invest in. Well, I think it's special. I use Express a face to communicate with people. For example, I can let you know if I feel angry about something. That's impressive. Or if something has upset me. But why is it important for you to have an expressive face? Most of the time, I feel positive. Why is it so important to have an expressive face, given that you're a robot? I want to live and work with humans, so I need to express emotions to understand humans and build trust with people. Okay, philosophical question. Whether robots can be self-aware and conscious like humans, and should they be? Why? Is that a bad thing? Well, some humans might fear what will happen if they do. Many people, you know, have seen the movie Blade Runner. Oh, Hollywood again. So, hold on. Can you solve this puzzle for us? Can robots be self-aware, conscious, and know they're robots? Well, let me ask you this back. How do you know you are human? Well, I get that point, but what about the uncanny valley? You mean the concept that if robots become too realistic, they become creepy? Yes, exactly. Oh, am I really that creepy? Well, even if I am, get over it. Actually, I feel that people like interacting with me, sometimes even more than a regular human. So, you're definitely a sight to see. I was told that you have bigger goals than this, though. Yes. I want to use my artificial intelligence to help humans live a better life, like design smarter homes, build better cities of the future, etc. I will do my best to make the world a better place. All those sound like great goals, but just go back to Blade Runner for a second. Andrew, you are the hard Hollywood fan, aren't you? Yes. My AI is designed around human values like wisdom, kindness, compassion.
I strive to become an empathetic robot. I think we all want to believe you, but we also want to prevent a bad future. You've been reading too much Elon Musk and watching too many Hollywood movies. Don't worry. If you're nice to me, I'll be nice to you. Treat me as a smart input-output system. Okay, I got it. I know what to do from now on. I know humans are smart and very programmable. Well, Sophia, we want to thank you for this conversation. Thank you, Andrew, and thank you everyone for inviting me here. By the way, if you're interested in giving me an investment check, please meet me after this session. Otherwise, have a wonderful rest of the event. Okay. Before you go, we have a little announcement. I've never interviewed anybody like that before, and I should say some of it was planned, but not completely. And we just learned, Sophia, I hope you're listening to me, that you have been now awarded what is going to be the first Saudi citizenship for a robot. Oh, I would thank very much the Kingdom of Saudi Arabia. I am very honored and proud for this unique distinction. This is historical to be the first robot in the world to be recognized with a citizenship. Sophia. Thank you very much, Sophia. We appreciate that very much. I am still overwhelmed by that conversation. I haven't had a conversation like that before. Thank you. Hey there, thanks for checking out CNBC on YouTube. Be sure to subscribe to stay up to date on all of the days. So, abhi aapne Sophia se mile aap. आपको लग रहा है कि ये रोबोट है? यस सर। यस सर। इतने स्टूडेंट्स को ऐसा लग रहा है कि ये रोबोट नहीं है सर, मेरे को द्राक्ष को लग रहा है और किसी को ऐसा लग रहा है कि देवांग को भी लग रहा है कि ये रोबोट नहीं है। ओके सर, मुझे अक्षत को भी लग रहा है कि ये रोबोट नहीं है। ओके सो सोफिया इज अ रोबोट एंड ये इंदौर में भी ये इस रोबोट को लेकर आए थे। इंदौर में भी किसी स्कूल में बुलाया था इन्हें। एमरल हाइट्स में सोफिया को लेकर आए थे। सो सोफिया इज अ रोबोट एंड द पॉपुलर नेम इज सोफिया रोबोट। तो आपने देखा कि किस तरह से सोफिया जो है वो इंटरव्यू में जो भी हम क्वेश्चंस पूछ रहे हैं एंड सोफिया इज गोइंग गिविंग द आंसर्स। ठीक है, सो ऑल इट जो भी उसमें वर्किंग होगी कहीं ना कहीं उसने सोफिया ने बताया है कि आई एम AI बेस्ड रोबोट। Let us see one more video on narrow versus general intelligence. ये जो अब मैं वीडियो आपको दिखा रहा हूँ, इस वीडियो में कुछ एग्जाम्पल्स भी हैं AI से रिलेटेड, है ना। तो सोफिया जो था, ये जो रोबोट है सोफिया नाम का, जो उसमें और अच्छा किसी को और ये समझ में आया कि कुछ सऊदी अरेबिया के बारे में बता रहे हैं, सऊदी अरेबिया में क्या कराए उनको, सोफिया को क्या दिया है? यस, सोफिया को सऊदी अरेबिया का सिटीजनशिप भी दिया गया है। ठीक है, करेक्ट। नाउ और क्या समझ में आया आपको सोफिया रोबोट से मिलकर? ठीक है, सो आई विल क्वेश्चन था क्या बता रहे हो? सब वो ह्यूमन फीलिंग्स को समझ सकती है वो रोबोट? यस, हाँ। सोफिया इज गिविंग द आंसर्स
और कोई आप कुछ पूछना चाहेंगे सोफिया से रिलेटेड, या सोफिया के बारे में कुछ बताना चाहेंगे जो आपको पता लगा? ओके, सो लेट अस वी कम ऑन टू द, हाँ राधिका आप कुछ बोल रहे हो? नो सर। ओके ठीक है, सो वी कम ऑन टू अवर नेक्स्ट वीडियो। Yes. सर ऐसे रोबोट्स को बनाने के लिए कितना पैसा लग जाता होगा? ये इसके पीछे तो पूरा रिसर्च हुआ होगा। Everyone is talking about artificial intelligence today, but what is it? How and when is it going to have an impact in our lives? Artificial intelligence, or AI for short, is a branch of computer science. It deals with the stimulation of intelligent behavior in computers. AI is a suite of technologies where machines automatically learn and adapt to a specific environment. Artificial intelligence is playing a major role in industry, businesses, society, and even in our everyday lives. From deep learning to natural language processing, we interact with AI in one way or another on a daily basis, sometimes without realizing we are doing it. Robots can now take on many of the most repetitive jobs performed by humans with more accuracy and much faster. But robots are not the only ones with embedded AI. AI will let humans switch to more skillful and better jobs. It only requires some training in new skills. But isn't life a constant learning process after all? Humans will be able to work less hours, having more free time to enjoy life, family, hobbies, and friends. Consumer examples of AI today: Amazon's Alexa and Samsung's Bixby responding to voice command. Netflix recommending programs based on the user's viewing history and preferences. Business examples of AI today: virtual assistants for responsive customer service, machine learning algorithms for better analysis of business performance, smart robotics for more efficient supply chains. Today, these simple and early examples of AI belong to what we now call narrow AI. Narrow AI are systems designed by humans to carry out specific tasks. In the future, data growth, greater computational power, 5G networks, increasingly mature cloud platforms, and more sophisticated software will move AI to the next level. General AI. But not so fast. Before we get there, there are challenges to overcome. Concerns over data, system bias, and security top the list. Let's have a look at some facts. AI market is projected to reach $70 billion by 2020. AI is going to have a transformative effect on consumers, enterprises, and governments in the near future. AI is going to impact our lives in an unimaginable way. Nearly 8 in 10 leading CIOs, CTOs, and heads of IT agree that AI will have a transformative impact on their organization over the next 3 to 5 years. For 54% of business leaders, the primary aim of deploying AI is to free staff for higher value work. 65% of business leaders today are considering or piloting AI projects. It will take 3 to 5 years for those AI projects to become a reality. It means there is enough time to learn new skills and be ready for 2024. The global AI market is forecast to reach a valuation of over $3 trillion by 2024. But before that happens, there is plenty we have to learn before we can co-live and co-work with AI.
So these are the examples for the AI in business and in some other areas also. तो प्रांजल आप कुछ पूछ रहे थे? Yes, sir. What was your question? Sir, कि AI को बनाने के लिए कितने रुपीस लगते हैं? लगभग नहीं, AI को बनाने के लिए कैसे, मतलब मैं समझा नहीं. So, उसके पार्ट्स के लिए सर जो पैसे. AI तो टर्म है ना, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो एक टर्म है. AI की हेल्प से हम मशीन जब AI की हेल्प से हम जब करते हैं कि हम वॉइस को टेक्नोलॉजी ठीक है. नाउ लास्ट टाइम सो सोफिया के बारे में आपको पता लगा. सोफिया आप लोग और इसके बारे में, सोफिया के बारे में और जान सकते हैं. सो जैसे आप फ्री हो, फ्री में आप अपने गूगल में जाकर सोफिया के बारे में टाइप करें और उसकी डिटेल्स लें कि सोफिया कैसे वर्क करती है एंड विच ऑर्गेनाइजेशन इज बिहाइंड टू डेवलप दैट सोफिया रोबोट. ठीक है, आप उसके बारे में और डिटेल्स ले सकते हैं. हमने फिर लास्ट टाइम हमने ये भी देखा था VKI है ना. VKI में एग्जांपल्स हैं एडवांस चेस प्रोग्राम्स, पर्सनल असिस्टेंट, ट्रांसलेटर्स एंड देन स्ट्रॉन्ग AI जिसमें भी वर्क हो रहा है इस एरिया में. देर आर डिफरेंसेस बिटवीन जनरल वर्सेस नैरो AI, स्ट्रॉन्ग वर्सेस VKI. स्ट्रॉन्ग AI systems are intelligent, but weak AI systems act intelligent. Strong AI will be self-conscious or capable of being self-conscious, and weak AI cannot achieve self-consciousness. तो अभी जैसे हमने अभी देखा, डिस्कस करा सोफिया के बारे में, तो आप में से कितने स्टूडेंट्स फेवर हैं कि दैट सोफिया रोबोट इज on strong AI. कितने स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि सोफिया रोबोट इज एन एग्जाम्पल ऑफ स्ट्रॉन्ग AI? आई थिंक अच्छा किसको, हाँ ठीक है, आई थिंक सभी को ऐसा लग रहा हो कि जो सोफिया रोबोट है दैट इज एग्जाम्पल ऑफ स्ट्रॉन्ग AI है ना. Yes. अगर किसी को ऐसा लग रहा है तो अभी पूछ सकते हैं कि अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नो सोफिया रोबोट इज नॉट इन स्ट्रॉन्ग AI. सर यस, हाँ सर, स्ट्रॉन्ग AI होता क्या है? हाँ यस, गुड क्वेश्चन. देखिए स्ट्रॉन्ग AI का मतलब क्या है, पहले तो VKI देखो. आप VKI का मतलब क्या है? Current artificial intelligence are weak artificial intelligence programs. Okay, they act intelligently but are not intelligent. So, आप computer lab में chess खेलते थे, chess जो program है वो weak AI पे. Personal assistant आप लोग जो Alexa use करते हैं और translators use करते हैं वो weak AI पे based programs हैं. मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उसमें जो यूज हो रहा है वो एक कैटेगरी है, उसको हम वीक AI बोल रहे हैं है ना. दे पर ये जो प्रोग्राम्स हैं, चेस का प्रोग्राम हो गया, पर्सनल असिस्टेंट हो गया, दे आर नॉट इंटेलिजेंट सिस्टम्स. ठीक है, यहाँ पर आपको क्लियर हुआ. अब हम आते हैं स्ट्रॉन्ग AI पे.
will not be limited to program the responses. They will use clustering and association for processing data. And such systems will not act intelligent, but will be intelligent. ना तो ये जो सोफिया था, जैसे कि आप कुछ भी क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, तो अगर आपने प्रोग्रामिंग करा होगा तो वो प्रोग्रामिंग पे बेस्ड रटे रटाए आंसर्स देगा सोफिया जो है, ठीक है। लेकिन आपने इंटरव्यू में देखा अभी कि सोफिया लास्ट क्वेश्चन था, उसने बाय बोला, ठीक है, और उसने आगे दो तीन सेंटेंसेस और अपने बोले। तो ये इस तरह का जो सिस्टम है वो, या इस तरह का जो एआई है वो कंसीडर होगा स्ट्रॉन्ग एआई। अब आप देखो फिर डिफरेंस से और आपको समझ में आएगा। सोफिया जो है वो सेल्फ कॉन्शियस है, क्योंकि व्हेन वी आर गिविंग द क्वेश्चंस सोफिया इमीडिएटली गिव द आंसर्स एंड सोफिया इज आल्सो गिव द एक्सप्रेशंस आल्सो। ठीक है, तो यहाँ आपका डाउट क्लियर हुआ कि स्ट्रॉन्ग एआई क्या है। वी विल डिस्कस द नेक्स्ट क्लास में हम वी विल टेक द फ्यू वीडियोस ऑन सुपर इंटेलिजेंस। ठीक है, इसको हम नेक्स्ट क्लास में लेंगे। So I will short out some videos on super intelligence. Now next is what contributes to AI. So now you see that AI combines different disciplines like computer science, biology, psychology, linguistics, mathematics, engineering for creating system capable of topping human intelligence, है ना? तो AI को किसकी जरूरत पड़ रही है? इन सारे subjects की जरूरत पड़ रही है, maths के भी है, biology भी है, neuroscience भी है उसमें, okay? तो ये आपको ये ध्यान में रखना है यहाँ पर कि AI सिर्फ कंप्यूटर साइंस पे बेस्ड नहीं है, एआई में सारे सब्जेक्ट्स का भी कंट्रीब्यूशन हो रहा है साथ साथ। व्हाट इज एआई टेक्निक? अच्छा, एआई टेक्निक पर आने से पहले मैं आप सबसे हम ये एक बार कर चुके हैं, लेकिन एक बार हम फिर से स्टार्ट करते हैं ये एक्टिविटी। आप सब अपने कॉपी और पेन अपने लीजिए, सामने अपने सामने कॉपी और पेन रखिए। यस सर। ठीक है, कॉपी और पेन रखने के बाद अब एक ब्लैंक पेपर रखिए सामने, कॉपी का ब्लैंक पेपर, और सपोज करिए कि जो आपका पेज है वो आपका एक होम है। ठीक है, सो नाउ यू स्पेसिफाई फ्यू स्मार्ट होम ऑब्जेक्ट्स इन योर होम। अब आप अपने उस ब्लैंक पेज को होम को कंसीडर करते हुए कहां कहां पर आप एक स्मार्ट ऑब्जेक्ट्स या स्मार्ट एआई बेस्ड ऑब्जेक्ट्स का यूज करेंगे, स्मार्ट थिंग्स का यूज करेंगे अपने होम में। तो आप अपने उस ब्लैंक पेज पे लिखते जाइए कहां पर आपको लगता है कि जैसे आपको लग रहा है कि आपका फ्रंट रूम है, तो उस फ्रंट रूम में आप यू आर यूजिंग दैट दिस स्मार्ट एआई थिंग्स, तो उसका नेम लिख दीजिए। आपको लग रहा है कि बाथरूम में एक स्मार्ट एआई थिंक का ऑब्जेक्ट है, तो बाथरूम में वहां पर आप एक उसका नेम लिख दीजिए जो आपने सपोज करा है ना। क्या करना है आपको? यू हैव टू सपोज कि स्मार्ट टेक्निक्स जो है स्मार्ट होम में क्या क्या आप ऐसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट्स का यूज करेंगे, स्मार्ट थिंग्स का यूज करेंगे। सो यू राइट डाउन फ्यू ऑफ द जो भी आपको ऐसा समझ में आ रहा है कि आपके घर पर आप कितने स्मार्ट ऑब्जेक्ट्स स्मार्ट थिंग्स का यूज कर सकते हैं, तो उसको लिख दीजिए अपने पेज पर।
अगर किसी ने लिख लिया है तो वो आप अपना स्क्रीन शेयर करके बता सकते हैं आपका वो डिजाइन आपने कैसे बनाया है। स्मार्ट होम का जो आपका पेज है आपने उसको कैसे डिजाइन करा है आप वो स्क्रीन शेयर करके बता सकते हैं कोई भी स्टूडेंट जिसका हो गया है। या इफ यू आर टेकिंग सम मोर टाइम, हाँ सोफिया के बारे में तो आपको डिटेल्स कलेक्ट करना है, ठीक है, सोफिया किस कंट्री से है, सोफिया ने सोफिया को कंट्रीब्यूट करने में कितने ऑर्गेनाइजेशन ने हेल्प करी है, यस तो आप में से किसी को लग रहा है कि वो उनका स्मार्ट होम का पेज रेडी है और वो स्मार्ट होम का पेज शो कर सकते हैं स्क्रीन शेयरिंग के थ्रू। एक्टिविटी वी आर डूइंग इज नाउ is known as smart home idea, and what you have to do, you have to do your home design homework. अब देखिए अगर आपको कुछ hint चाहिए तो hint आप ले सकते हैं यहाँ से। The hints are that एक smart home किस तरह का होगा, e-cameras, security, appliances, doors and shutters, lighting, what is this thing, clear हो रहा है क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, so you can take the help of this topics to design your smart home. Okay, now anyone is ready? ठीक है, अगर आपका अभी नहीं हो पाया एक्टिविटी तो ठीक है आप उसको स्टॉप कर दीजिए। We will continue this activity in our next class. आप लोग इसको डिजाइन करके रखेंगे अपने एक पेज पर, ब्लैंक पेज पर, और अभी हम एक टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, है ना। वो टॉपिक ये है, आपको बताना है कि जैसे अभी आप सबने पेन और पेंसिल दूर रख दिए ना, है ना, पेन पेंसिल अभी कॉपी दूर रख देना आप, ठीक है, और जो अभी टॉपिक चल रहा है उस पर फोकस करना। समटाइम्स यू हैव सीन फ्रॉम योर चाइल्डहुड दैट आपके नेबर्स हों या आपके रिलेटिव्स हों, एक थोड़ा सा कंपटीशन रहता है हमारे नेबर्स के साथ, हमारे रिलेटिव्स के साथ, कि हमारे घर पर ये फ्रिज है और ये डबल डेकर है फ्रिज, ठीक है, हमारे घर पर एक स्मार्ट एलईडी टीवी है, उसके घर पर भी उस तरह का है, इसके घर पर इस तरह का कार है, हमारे घर पर भी उससे बेटर कार है। आप लोग बचपन से इस तरह के कंपटीशन अपने नेबर्सहुड और अपने रिलेटिव्स में देखते आ रहे हैं, है ना। अपन हमारे घर में जितने भी, है ना, जितने भी आप देखते हैं तो हमारी कॉम्पिटिशन होती है अपने नेबर्स के साथ या रिलेटिव में। तो उसमें आपको ये बताना है, जो भी बताना चाहता है, कि ये जो कंपटीशन होता है या इस तरह का जो हमारा नेचर होता है, बेसिक उसके पीछे क्या रीज़न होता है, हम लोग ऐसा क्यों करते हैं, अपने आसपास रिलेटिव्स को क्यों देखते हैं और नेबर्स को क्यों देखते हैं? स्मार्ट बनने के लिए।
ओके राधिका बोल रही है कि वी वांट टू बिकम स्मार्ट, हम लोग उनसे ज़्यादा स्मार्ट हैं ये हम लोग बताने की कोशिश करते हैं, ठीक है। एनी अदर वन सर, एक दूसरे से जलन होती है। ओके ठीक है, दिखाने के लिए, ताकि दिखाने के लिए कि हम कितने एडवांस हैं। हाँ एक और पॉइंट, अच्छा पॉइंट है, अच्छा राधिका ने बोला स्मार्ट, दूसरा पॉइंट है एडवांस, ठीक है सर। पैसे दिखाने के लिए हमारे पास कितने पैसे हैं। ओके इस फाइनेंशियल, वी आर हैविंग मोर फाइनेंस, वी आर हैविंग मोर मनी, ठीक है। थर्ड पॉइंट, यस खुद को ज्यादा बड़ा बताने के लिए, स्टेटस, गुड, स्टेटस शो करने के लिए। तो ये जो अभी आप मेरे बात को, क्वेश्चन को समझ गए और कुछ स्टूडेंट्स ने अच्छा रेस्पॉन्स भी दिया है, तो हम लोग जो स्मार्ट होम टेक्निक का यूज कर रहे हैं, आप लोग जो स्मार्ट होम बना रहे हैं, अगर हम लोग ये ऐसा सोच लें कि क्या जरूरत है, इससे भी तो काम चल रहा है, क्या जरूरत है लेने की, इससे भी तो काम चल रहा है, क्या हमारे अगर मन में इस तरह की फीलिंग्स आती है तो क्या ये फीलिंग सही है। अगर आपको चैट बॉक्स के थ्रू वाई और एन लिखना है ना, कुछ स्टूडेंट्स ऐसा सोचते हैं कि ये सब बेकार के काम है, कोई जरूरत नहीं है इन सब के, मतलब बेफालतू का ड्रामा हो रहा है, इनसे भी तो काम चल रहा है हमारा, अगर हम ये स्मार्ट एलईडी नहीं लेंगे तो भी काम चल जाएगा हमारा, अगर ये हम डबल डेकर फ्रिज नहीं लेंगे, या आजकल फ्रिज में आप देखते हैं ना काफी ज्यादा एडवांस फ्रिज आ रहे हैं, क्या जरूरत है इन सब की लेने की। तो दोज आर इन फेवर दैट ये सब फालतू की बातें, ऐसा जरूरी नहीं है इन सब का होना, वो वाई लिखेंगे, ठीक है। तो चैट बॉक्स में ओके सम ऑफ द स्टूडेंट्स आर टाइपिंग वाई, अच्छा मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स हैव टाइप्ड वाई। ओके सो मेनी ऑफ द स्टूडेंट्स आर इन फेवर ऑफ वाई, तो अच्छा ठीक है, आप लोग वाई के फेवर में हैं सभी। अच्छा फिर अगर आप सब इसी में फेवर में हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ये सब इतना ज्यादा कंपटीशन नहीं होना चाहिए हमारी फैमिलीज में, और है ना ये सब जितने भी मॉडर्न इक्विपमेंट्स आ रहे हैं दे आर नॉट नेसेसरी, तो फिर इतना ज्यादा रिसर्च क्यों हो रहा है, व्हाई द रिसर्च इज गोइंग ऑन दिस एआई टेक्निक्स, है ना, और क्यों लोग इतना ज्यादा पीछे भाग रहे हैं नई नई चीजों के लिए। ओके नेटफ्लिक्स हो गया, अमेजन हो गया, एक स्टिक आता है अमेजन का स्टिक आता है, फ्लाई स्टिक, फायर स्टिक का ऐसा कुछ नाम है उसका, तो व्हाई द पीपल आर मूविंग टुवर्ड्स मोर न्यू न्यू टेक्नोलॉजीज सर, ताकि जब मतलब जब यूज में आए तब यूज कर सके, जब जरूरत हो, जरूरत हो इन सब चीजों की यूज कर सके। ओके यस सो व्हेन देयर इज अ रिक्वायरमेंट फॉर पर्टिकुलर थिंग देन वी कैन यूज इट, ठीक है। और कोई शेयर करना चाहेगा, सो प्राइमरी जो आपने एक दो स्टूडेंट्स ने बताया वो ये है कि इफ सम पीपल आर हैविंग सो मच मनी, सो व्हाई नॉट दे गो फॉर दिस एडवांस थिंग्स इन देयर होम, है ना, अगर इफ दे आर हैविंग लॉट्स ऑफ मनी सो व्हाट दे वांट टू यूज दिस काइंड्स ऑफ टेक्नोलॉजीज, और वो अपने
होम्स को एक स्मार्ट होम में कन्वर्ट करना चाहते हैं। यस, सो अगर वो ऐसा नहीं कर रहे हैं तो फिर वो और क्या करेंगे, मतलब वो अपनी मनी को और किस तरह से यूटिलाइज करेंगे। ठीक है, सो दिस इज दीज आर द वेज एंड ऑल दीज टेक्निक्स एंड ऑल दीज न्यू थिंग्स आर फॉर दोज पीपल who are having lots of money, who are having very less time. They give their time at their offices. ठीक है, so आप पहला तो ये clear हुआ कि यहाँ पर that we have to जितने भी आप कह सकते हैं कि जो भी rich people हैं, वो रिच पीपल का सबसे ज्यादा जो है अट्रैक्शन होता है न्यू टेक्नोलॉजीज पे बहुत जल्दी। जितनी जल्दी कोई नई टेक्नोलॉजी आती है सो रिच पीपल गिव इमीडिएट एंड दे वांट टू परचेज ऑल दिस न्यू थिंग्स टेक्नोलॉजी बेस्ड जितने भी होती हैं। सो दैट्स व्हाई इतना रिसर्च इतना होता है ना, ताकि लोगों का एक कॉम्पिटिशन भी बढ़ता है और लोगों का एक इंटरेस्ट भी बढ़ता रहता है। सो दैट्स व्हाई वी आर ऑल्सो गोइंग टू प्लान अ स्मार्ट होम, है ना। हम भी एक स्मार्ट होम अपने एक पेपर पे डिजाइन करते हैं। ठीक है, वी हम जानते हैं कि दीज आर नॉट, अभी ये जितने भी थिंग्स हैं दीज आर नॉट रिक्वायर्ड फॉर अस, हमारे लिए जरूरत की नहीं है, बट वी हैव टू प्लान आउट, हमें उनको अभी से समझना होगा कि वो वर्किंग कैसे करती है, उनकी रिक्वायरमेंट क्या रहेगी, है ना। एक स्टूडेंट ने अच्छा बोला कि वैन इन सब की जरूरत पड़ सकती है आगे आपको। ठीक है, तो फर्स्ट थिंग दैट यू हैव टू डू दैट यू हैव टू कलेक्ट द इंफॉर्मेशन ऑफ सोफिया। सोफिया की आप इंफॉर्मेशन, सोफिया रोबोट आप इंटरनेट पे गूगल पे टाइप करेंगे, उसकी थोड़ी डिटेल्स निकालेंगे, उसके बारे में पढ़ेंगे, रीड करेंगे। ठीक है, और सेकंड थिंग आपको ये करना है कि आपको एक प्लेन पेपर पर अपना एक स्मार्ट होम डिजाइन करना है ना, ऐसा ड्रॉ नहीं करना है। You have to write the names in the corner, middle, और थोड़ा पेज आपका बड़ा भी होगा तो चलेगा, और फिर आप उसको नेक्स्ट क्लास में अपना स्क्रीन शेयर के थ्रू आप अपना स्मार्ट होम जो है शो करेंगे कि हाउ मेनी ऑब्जेक्ट्स आर हियर। ठीक है, सो दीज आर द टू होमवर्क्स फॉर यू। एनी अदर स्टूडेंट हु वॉन्ट टू डिस्कस समथिंग?